दोस्तों ये है डाइकन एसी का इंडोर यूनिट। आज मैं इसके कंसोल पैनल के बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं। इसमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन, इससे पहले आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि एक बार आप वीडियो देख लेते हैं उसके बाद सब्सक्राइब नहीं करते हैं, इसलिए प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले ये है इंडोर यूनिट में जो कमांड जाता है रिमोट से, उसको रिसीव करने के लिए सेंसर, उसके बाद मशीन ऑन है या नहीं उसके लिए ग्रीन लाइट, उसके बाद ऑरेंज लाइट टाइमर के लिए, उसके बाद ऑफ ऑन बटन, स्पीकर यानी बीप की आवाज़ जिससे देता है, और यहाँ पे मशीन का कैपेसिटी, कूलिंग कैपेसिटी, पावर कंजम्पशन के लिए 3-in-1 पैनल है, 3-in-1। और यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ। सबसे पहले मशीन कितना